لله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. إن شاء الله تعالى رب العالمين کی توفیق خاص اور اس کے فضل و کرم سے آج کی اس نشست میں اللہ سبحانہ وتعالى کی ایک عظیم صفت العزة، جس سے اللہ سبحانہ وتعالى کا جو نام ہے العزیز اور الاعز، اس سے متعلق ہم لوگ پڑھیں گے. پچھلی نشست میں العزیز العزہ لغت کی جہت سے اس کا کیا معنی ہے، احمد بن فارس رحمہ اللہ نے اس کے جو معانی بتائے ہیں وہ میں نے آپ کے سامنے رکھے تھے، اور العزیز سے متعلق جو دلائل ہیں قرآن مجید کی آیات اور کچھ احادیث مبارکہ وہ میں نے آپ کے سامنے رکھا تھا. آج کی اس نشست میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی صفت العزہ سے متعلق تین باتیں آپ کے سامنے رکھی جائیں گی، اور آنے والی نشست میں انشاءاللہ تعالیٰ آنے والے ہفتے میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا یہ جو عظیم نام ہے العزیز، اس کا ہماری زندگی پر کیسے اثر ہو، اس نام سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بندگی اور تعبد کیسے ہو، یہ انشاءاللہ تعالیٰ آنے والی نشست میں. آج کی نشست میں جو تین باتیں پیش کرنی ہیں اس نام سے متعلق، پہلی بات یہ ہے کہ گزشتہ درس میں میں نے اس بات کو ذکر کیا تھا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی یہ جو صفت ہے العزہ، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا اس سے نام ہے العزیز، اس لیے کہ اللہ رب العالمین کی جو صفات ہیں وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے اسماء حسنہ سے اس کا دائرہ وسیع ہے. جو بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا نام ہے اس سے اللہ کی صفت بنتی ہی ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ اس سے متصف ہیں، یعنی کہ صرف اعلام ہیں، وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے صفات بھی ہیں، اوصاف ہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی. وعلیکم السلام. لیکن جو بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی صفت ہے کتاب و سنت سے ثابت شدہ، اس سے اللہ کا نام بھی بنا لیں گے، ایسا نہیں. تو العزیز جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا نام ہے، ایک نام جس سے متعلق ہم نے متعدد آیات پڑھ کر کے آپ کو سنائے، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا ایک نام ہے الاعز. کیا نام ہے؟ الاعز. کیا یہ واقعتاً اللہ رب العالمین کا نام ہے العزیز، جس طرح سے قرآن اور حدیث سے ثابت شدہ نام ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا؟ کیا الاعز بھی اللہ رب العالمین کا ایک نام ہے ثابت شدہ کتاب و سنت سے؟ تو اس سلسلے میں ایک ہمیں دعا ملتی ہے جو صحابی رسول سے منقول ہے، امام ابو بکر ابن ابی شیبہ رحمہ اللہ کی جو المصنف ہے، میں کسی بنیاد پر نہیں لا پایا اس کو، کسی وجہ سے ہمارے پاس جو ہے وہ 25 جلدوں والا جو نسخہ ہے شیخ سعد الشتری حفظہ اللہ کی تحقیق سے، وہ ہمارے پاس موجود ہے. اس میں کتاب الحج، مصنف ابن ابی شیبہ کی کتاب الحج، اس میں امام ابن ابی شیبہ رحمہ اللہ نے باب قائم کیا، باب ما یقول الرجل فی المسعى، صفا مروہ کے درمیان بطن الوادی میں جو سعی ہوتی ہے نا، یعنی ابراہیم علیہ السلام کی زوجہ محترمہ حاجر علیہ السلام پانی کے تلاش میں پہاڑ پر چڑھی نا، وہ شیرخوار بچہ نیچے ہے، ادھر صفا کی پہاڑی ہے اور ادھر مروہ کی پہاڑی ہے، پہاڑ کس طرح سے ہوتا ہے؟ یہ جو ہماری عمارت ہے اس طرح سے ہوتا ہے کیا؟ نیچے اس کا ایک پھیلاؤ ہوتا ہے نا، تو وہ پہاڑ پر جیسے اس کا آخری حصے پر اترتی، وہاں تک تو دوڑ نہیں دوڑتی تھی وہ، اس کے بعد جو ایک راستہ ہوتا تھا دو پہاڑوں کے درمیان، یہاں سے وہاں بطن الوادی اس کا نام اسم بمسمہ، پھر دوسرے پہاڑ پر چڑھائی تک کے لیے جو مطلب جگہ ہوتی تھی وہاں پر وہ دوڑ لگاتی تھی، پہاڑ پر نہیں. تو شرعی نقطۂ نظر سے ایک حاجی اور ایک عمرہ کرنے والے کو اسی حصے میں دوڑ لگانا ہوتا ہے، صحیح ہلکی پھلکی دوڑ، اسی کو بطن الوادی کہتے ہیں.
आज तो सफा की और मरवा की पहाड़ी का बड़ा हिस्सा जो है मतलब काट दिया गया है, जिसकी वजह से दायरा बहुत तवील हो गया है, लेकिन दौड़ लगाने का जो हिस्सा है जिस पर एक हरे रंग की लाइट लगी हुई है वो तो मुख्तसर है, उसी को बतनुल वादी कहते हैं। किसी ज़माने में पहाड़ों का हिस्सा वहाँ आकर के जुड़ा हुआ था, वहीं से लोग आया जाया करते थे। अच्छा, मैं ये बताना चाह रहा था कि इमाम इब्न अबी शैबा रहमतुल्लाह ने बाब कायम किया, बाब मा यकुलु रजुल फिल मसअ, सफा मरवा के दरमियान की जो सही होती है वो हिस्सा जहाँ एक जो दौड़ वगैरह जो लगाते हैं ना, या पूरा हिस्सा, कुल का कुल हिस्सा, उसमें जो पढ़ी जाने वाली दुआ से मुतालिक आपने एक बाब कायम किया, लेकिन आपने उस बाब के तहत जो रिवायत लाई हैं वो मौकूफ़ रिवायात हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर कोई हदीस नहीं है, मरफू हदीस नहीं है, अल्लाह के रसूल ने ये दुआ पढ़ी हो ऐसा नहीं है। एक ताबिई है, किबार ताबिईन में से बल्कि मुखज़रम है, इल्मी दुनिया में वो अपनी कुनियत से मशहूर है, अबू वाइल, शकीक नाम था उनका, शकीक इब्न सलमा, शफीक नहीं, शकीक, शकीक इब्न सलमा, अबू वाइल अपनी कुनियत से मशहूर है। वो अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु के ख़ास तलामीज़ा में से हैं। वो कहते हैं कि अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु के बारे में कि कान अब्दुल्लाह इज़ा सअ फी बतनिल वादी, जब आप बतनुल वादी में जब आप सई करते तो आप क्या दुआ पढ़ते? आप कहते हैं कि अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु दुआ पढ़ा करते थे, रब्बिग़फिर वरहम, क्या दुआ करते थे? रब्बिग़फिर वरहम अंतल अअज़्ज़ुल अकरम, रब्बिग़फिर वरहम अंतल अअज़्ज़ुल अकरम। जब ये दुआ उन्होंने पढ़ी, जिस सनद से ये रिवायत हमें मिलती है या असर मिलता है, इस पर मुहक्की किताब शेख साद अश्शतरी हाफिज़ाहुल्लाह ने इस पर सही का हुक्म लगाए। यही दुआ अब्दुल्ला बिन उमर से भी हमको मिलती है मुसनफ इब्न शैबा में, दो रिवायत बाद, उस पर आपने ज़ईफ़ का हुक्म लगाया है। और ज़ईफ़ की वजह क्या है? आपने कहा कि यह रिवायत मुनक़ता है, इसलिए कि अबू इसहाक़ असबियाई जो सिगार ताबईन में से हैं, कहा कि उनमें और जो है अब्दुल्ला बिन उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु के अनुमान के दरमियान इनक़िता है। लेकिन ये अब्दुल्ला बिन मसूद से साबित है ये दुआ। शेख अल्बानी रहमतुल्लाह की एक किताब जिसका अभी मैं हवाला दे दूँगा अभी, उसमें आपने इस बात को जिक्र किया है कि अब्दुल्ला बिन उमर और अब्दुल्ला बिन मसूद दोनों से ये दुआ साबित है। अच्छा, एक बात तो ये बात वाज़ेह हो गई, लेकिन गौर तलब बात यह है कि ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ पढ़ी है इस रिवायत से नहीं साबित है। अब्दुल्ला बिन मसूद पढ़ा करते थे, अब्दुल्ला बिन उमर पढ़ा करते थे रज़ी अल्लाह अन्हुम अजमाइन, ऐसे में क्या ये अल्लाह के रसूल की तरफ मनसूब होगी ये दुआ? तो इस सिलसिले में शेख अलवी बिन अब्दुल क़ादिर अस्सक़ाफ़ हाफिज़ाहुल्लाह, जिन्होंने सिफ़ात बारी तआला से मुतालिक किताब लिखी है, सिफ़ातुल्लाह अज़्ज़ा वजल अलवारिदा फ़िल किताबी वस्सुन्नाह, उसमें आपने सिफ़त अल-इज़्ज़ा से मुतालिक इस बात को बयान किया, कहा कि वहादा मिम्मा ला युकालु बिर्रई, ये आपके अल्फाज हैं, आपने कहा कि अल-अज़्ज़, ये अल्लाह सुबहानहु व तआला का नाम है, इसलिए कि सहाबी रसूल का ये कहना रब्बिग़फिर वरहम अंतल अअज़्ज़ुल अकरम अंतल अअज़्ज़, अल्लाह रब्बुल आलमीन को ये कहना कि तू अल-अज़्ज़ है, सहाबी अपने तई अपनी तरफ से अल्लाह का कोई नाम कैसे बयान कर सकते हैं? जाहिर बात है ये राय की बुनियाद पर बात नहीं होगी, अपने तई नहीं कहेंगे सहाबा इस तरह की बात। गैबियात से मुतालिक जन्नत जहन्नम जो अल्लाह ताला की मखलूक हैं, फरिश्ते अल्लाह की मखलूक हैं, जिन और शयातीन ये अल्लाह की मखलूक हैं, और भी बहुत सारे आसमान और ज़मीन के अंदर क्या कुछ है, सब गैबी मखलूकात हैं अल्लाह रब्बुल आलमीन के, जो हमारी मतलब नज़रों से अल्लाह ने मख़फ़ी रखी हैं। ऐसे में सहाबा रज़ी अल्लाह अन्हुम अजमाइन अल्लाह की मखलूकात से मुतालिक जो पर्दे गैब में हैं उस पर गुफ्तगू नहीं करते हैं, तकल्लुफ़ नहीं करते हैं सहाबा गैबियात से मुतालिक, बात वाज़ेह हो रही, रब्बे ज़ुलजलाल से मुतालिक कैसे गुफ्तगू करेंगे सहाबा, जो कि गैबी चीज़ है। जब तक अल्लाह सुबहानहु व तआला अपने नाम अपने औसाफ नहीं बताएं बंदों को मोहम्मद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए से, वो हम तक कैसे पहुँचेंगे? सहाबा तो मखलूक़ात से मुतालिक गुफ्तगू नहीं करते हैं जिनका ताल्लुक़ गैबियात से है।
और अल्लाह सुबहानहु व तआला से मुताल्लिक गुफ्तगू करेंगे। तो ये मकसूद था इनको कि हादा मिम्मा ला युकाल बिर्राई, कि अब्दुल्ला बिन मसूद का ये कहना कि अंतल अज़ अंतल अज़ीज़ अंतल अज़, तो अल्लाह सुबहानहु व तआला का नाम है अल अज़, जिस तरह से अल करीम अल्लाह का नाम है। इंशाल्लाह आने वाले दर्स में इसके बाद का जो इसके बाद का मतलब जिस नाम से मुताल्लिक गुफ्तगू होगी वो अल्लाह रब्बुल आलमीन की सिफ़त अल करम से मुताल्लिक इंशाल्लाह। तो अल्लाह सुबहानहु व तआला का एक नाम है अल करीम, और अल अकरम भी अल्लाह का नाम है। हमारे मुआशरे में अब्दुल करीम नाम रखते हैं, अब्दुल अकरम नाम नहीं रखते। अल अकरम भी अल्लाह का नाम है, लेकिन अल अज़ अल्लाह सुब्हानहू व तआला का नाम है। सहाबी रसूल का ये कहना कि अंत अल अज़ अल अकरम, अल अज़ अपने तय कैसे कह सकते सहाबी अपनी तरफ से, या और बात है कि आपने निस्बत नहीं दी, आपने वहां किसी को हदीस बयान करना मकसूद नहीं था अब्दुल्ला बिन मसूद को कि अल्लाह के रसूल को मैंने इसे कहते हुए सुना, किसी को बयान करना मकसूद नहीं था ना, आपने बस दुआ पढ़ी और आपकी तिलमीज ने सुना और उसको रिवायत बयान कर दी। तो इस एतबार से अल्लाह अल्लाह सुबहानहू व तआला के अस्माए हुस्ना में से है। यहां तक बात वाज़ेह हो गई। लेकिन शेख अल्बानी रहमतुल्लाह ने जो कलाम किया है ये भी मैं आपको पढ़ करके सुनाता हूं। ये जो किताब है मनासिकुल हज वल उमरा शेख अल्बानी की रहमतुल्लाह, उस किताब पर गोया के शरह है, ये शरह मनासिकुल हज वल उमरा लिल अल्बानी बिसहीहिल खबर वल अथर वन नज़र, ये जिसमें डॉक्टर फखरुद्दीन साहब ने इस पर शरह लिखी है, और आपने मतलब उमूर हज से मुतालिक तरबियती पहलू पर भी काम किया, फ़िक्ही मसाइल और नवाजिल पर भी आपने काम किया। अब देखिए शेख अल्बानी रहमतुल्लाह का मैं आपको कलाम पढ़ करके सुनाता हूँ। शेख अल्बानी रहमतुल्लाह ने यानी जो सफ़ा मरवा के दरमियान की जो दुआएँ हैं, इस सिलसिले में शेख अल्बानी रहमतुल्लाह ने कहा कि सफ़ा की पहाड़ी पर चढ़ने, मरवा की मरवा पहाड़ी पर चढ़ने जो तस्बीहात, जो अल्लाह सुबहानहु ताला की हम्द व सना पर मुश्तमिल जो कलिमात हैं, जो साबित शुदा हैं, कहा कि वो पढ़ना है, और सफ़ा मरवा के दरमियान सही करते हुए क्या दुआएं पढ़ना चाहिए। शेख अल्बानी रहमतुल्लाह ने कहा कि जब हम तवाफ़ करते हैं ना खाने काबा का, काबतुल्लाह का, आप अलैहिस्सलाम से कोई ख़ास दुआ तो साबित नहीं है, मखसूस मकामात पर मखसूस मकाम पर रब्बना आतिना फिद दुनिया वाली जो है इसके अलावा कोई ख़ास अल्लाह की तरफ से दुआ साबित नहीं है। तो किताब और सुन्नत से साबित किसी भी दुआ को कर सकता है एक मुसलमान। कहा कि बेआईन ही सफ़ा मरवा के दरमियान सही करते हुए भी किसी भी तरह की दुआ को वह पढ़ सकता है जो किताब और सुन्नत से साबित है, या सहाबा से जो दुआएँ मनकूल हैं, या ताबईन से सरफ से जो दुआएँ मनकूल हैं। तो इस तनाजुर में शेख अल्बानी रहमतुल्लाह ने क्या बात कही, देखिए ज़रा बड़ी अहम बात है। शेख अल्बानी रहमतुल्लाह ने कहा वमा क़ीला फ़ि तवाफ़ी मिन मशरूइयति ज़िक्र व दुआ मुतलक़न युक़ालु हुना, यानी सफ़ा काबतुल्लाह का तवाफ़ करते हुए जो दुआएँ साबित शुदा हैं वो दुआ साबित शुदा हैं, एक हो कि एक से ज़ायद हो, लेकिन मुतलक तौर पर कोई भी दुआ पढ़ सकते हैं ना जो किताब सुन्नत से साबित है। तो शेख अल्बानी रहमतुल्लाह ने कहा कि सफ़ा मरवा के दरमियान पढ़ी जाने वाली जो दुआएं हैं वो भी इसमें तवस्सो है, वसात है, कोई भी दुआ पढ़ सकते हैं जो किताब सुन्नत से साबित हैं। और आगे आपने ये भी कहा कि वज़िक्र, ये देखिए काबिल गौर बात, वज़िक्रुल्लज़ी सबता अन इब्न मसऊद व इब्न उमर युज़ाफ़ु कमिसाल इला मा सबक तहसीलु मिन मशरूइयति दुआ बिमा सबता अन सहाबा फिल मवाज़िअ अल्लती अतलक़हा अश्शारिअ। शरीयत ने जिन मकामात पर दुआ करने की तरगीब तो दिलाई है लेकिन खास दुआ नहीं सिखाई है। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम अजान और इकामत के दरमियान दुआ की कबूलियत की बात कही नहीं कही, लेकिन मखसूस दुआएं सिखाई गई क्या? नहीं ना। तो शरीयत ने जहां दुआ की तरगीब दिलाई है और इस पर शरीयत ने इसको मुतलक रखा है, मखसूस दुआएं नहीं सिखाई हैं, ऐसे में किताब और सुन्नत से मनकूल दुआएं या सहाबा से जो हमें दुआएं मिलती हैं, कहा कि उन दुआओं को पढ़ना चाहिए, पढ़ सकते हैं। लेकिन शेख अल्बानी रहमतुल्लाह ने इस सिलसिले में दो शर्तें लगाईं। आपने कहा कि दून अतिकादी इस्तिहबाबिहा बिखुसूसिहा, दून इतिकाद इस्तिहबाबिहा बिखुसूसिहा, यानी अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम से एक दुआ मनकूल हो, मसलन अजान के बाद की दुआ,
मस्जिद में दाखिल होते हुए पढ़ते जो दुआ है, अल्लाह के तरफ से साबित शुदा दुआ है ना, गोया कि एक मुस्तहब अमल है, पढ़ेंगे तो अजर मिलेगा उस पर। कहा कि सहाबी से मनकूल होने वाली दुआ को मुस्तहब, उसको इबादत का वो दर्जा देना जिस पर अजर सवाब मुरतब होता है। तो इस तनाजुर में उन दुआओं का एहतिमाम, कहा कि ये एतिकाद दुरुस्त नहीं है। और आपने बतौर मिसाल पेश की अब्दुल्ला बिन मसूद और इब्न उमर से मिलने वाली उस रिवायत को, रब्बिक फिर वरहम अंतल आजुल अकरम। और दूसरी बात आपने पेश की अविल्तिजाम यहा दुना गैरिया, कोई शख्स सफा मरवा के दरमियान सही करते हुए बस इसी दुआ का एहतिमाम कर रहा है, गोया कि नबी ने सिखाई है। जिस तरह से नबी से मनकूल किसी मकाम पर किसी वक्त पर पढ़ी जाने वाली दुआ है, उसका एहतिमाम भी तो होता है ना, नबी ने पढ़ी है ना दुआ, नबी ने पढ़ी है, और नबी ने पढ़ी हो, नबी ने सिखाई हो किसी मकाम को खास करके, किसी जगह को खास करके, किसी वक्त को खास करके, उस पर एहतिमाम दुरुस्त है, मुनासिब है। अगर वाजिबी अमल हो तो मतलब लाजमी तौर पर करना है, इस्तेहबाब हो उसका दर्जा मुस्तहब है तो फिर उस एतबार से उसका एहतिमाम है उस दर्जे का। लेकिन सहाबा से मिलने वाली दुआओं का एहतिमाम इस हद तक कि उसी का एहतिमाम किसी और दुआ का नहीं, गोया कि हमने उसको अपने ऊपर वाजिब कर लिया जो कि शरीयत ने वाजिब नहीं की। ये मकसूद शेख अल्बानी को रहमतुल्लाह, गोया के शेख अल्बानी रहमतुल्लाह के कलाम से यह बात वाजे हो रही है कि अब्दुल्ला बिन मसूद और इब्न उमर से मिलने वाली जो दुआ है रजी अल्लाह अन्हु अजमाइन रब्बिग़फिर वरहम अंतल अअज़ुल अकरम, गोया कि ये मकसूद है कि ये इन सहाबा से मनकूल दुआएं हैं, ये ना ये कि सिर्फ सनदन मौकूफ़ है बल्कि ये सहाबी ही की जुबान से एकदम निकले हुए कलिमात हैं। इसलिए कि अब्दुल्ला बिन उमर से और भी दुआएं मिलती हैं हमको, सफा की पहाड़ी पर खड़े होकर के जो आपने दुआएं की और भी दुआएं मिलती हैं। तो लेकिन शेख सक्काफ हफिज़ाहुल्लाह ने जो खास तौर पर तवज्जो दिलाई है कि अंतल अअज़ ये कहना, अल्लाह रब्बुल आलमीन का एक नाम जो है जिक्र करना, ये जो है चूंकि कुरान मजीद में अल्लाह का नाम नहीं है अल अअज़ साबित नहीं है, ना अहादीस में अल्लाह रब्बुल आलमीन का नाम अल अअज़ है वल्लाहु आलम हमारी मालूमात के एतबार से, ना इसका कहीं इसका भी जिक्र मिलता है जित तलाश बिस्यार के बाद, इस दुआ में मिलता है। और सहाबी ने कैसे कहा अल्लाह को अल अअज़, तो कहा कि ये राय की बुनियाद पर ये बात नहीं कही जाएगी, तकल्लुफ नहीं किया जाएगा इसे, नस की बुनियाद पर अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए कोई नाम जो है जिक्र किया जाएगा। इस तरह से अल्लाह आलम, और ज़ाती तौर पर जो है हमें इस पर इत्मीनान है, इस वजह से मैंने ये सारी तफसीरात में आने आपके सामने रखी। ये एक बात हो गया आके आज की इस नशिस्त में। आज की इस नशिस्त में एक दूसरी बात यह है कि हम जब कहते हैं अल इज्जा, उसका जो तफसीरी माना हमने बताया ना, उसके अंदर बुनियादी तौर पर तीन महानी आती हैं। कितने मानी? एक है जिसे कहते हैं अल्लाह सुभान व तआला का जो नाम है अल अज़ीज, उसी जो सिफत है अल्लाह रब्बुल आलमीन की अल इज्जा, उस एतबार से मैं आपको बता रहा हूं। एक है इज्जतुल कुदरा, एक है इज्जतुल इम्तिना, और एक और है इज्जतुल गलबा। यानी ये तीनों माने अल्लाह सुबहान व तआला के लिए जब हम कहते हैं कि अल अज़ीज़ तो उसमें दाखिल है। अल्लाह सुबहान व तआला यानी अल्लाह सुबहान व तआला के लिए हर तरह की कुव्वत, जिसे इज्जतुल कुदरा कहते हैं, अल्लाह ताला अल अज़ीज़ है, यानी हर तरह की कुदरत अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए। अल्लाह सुबहान व तआला के अस्माए हुस्ना में से एक नाम है अल कवी, अब तक हमने इस पर गुफ्तगु नहीं की है। अल्लाह ताला का एक नाम है अल मतीन, उस पर हमने तफसीली तौर पर गुफ्तगु की है दो हिस्सों में अल्हम्दुलिल्लाह। तो अल-मतीन अल-कवी अल्लाह सुबहान व तआला के ये जो अस्माए हुस्ना हैं ये अल्लाह रब्बुल आलमीन की कुव्वत पर दलालत करते हैं। तो अल्लाह सुबहान व तआला के लिए ही ये ताकत है, हर तरह की ताकत। आप देखो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इंसान को कैसे कैसे ताकत दी है। इंसान समंदर में जो है मतलब रास्ते बनाता है, ब्रिज बनाता है, कश्तियाँ बना रहा है, हवाई जहाज बनाया है। हवाई जहाज की उड़ान देखो आप, कश्तियों को देखो आप, बड़ी सी बड़ी कश्ती भी, छोटी सी छोटी कश्ती भी, कितनी कुव्वत अता की है अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इंसान को, कितनी ताकत अता की है। अब जानवरों को देखो आप, सुभान अल्लाह, हाथी और ऊंट जैसे और भी जैसे पचासों जानवर हैं जो बड़े बड़े जानवर हैं जसामत के एतबार से, इतने कवी होते हैं जसामत के एतबार से भी और दीगर उनके अंदर जो कुव्वत होती है वो, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कैसे बनाए हैं उनको, अल्लाह अकबर। ये है अल्लाह ताला की इज्जतुल कुदरा। एक इंसान को अल्लाह कितनी कुव्वत देते हैं, कितनी सलाहियतें उसके अंदर रख देते हैं रब्बुल आलमीन। उसकी निगाह देखो कैसी है, उसकी समाअत देखो,
उसकी बोलचाल देखो, उसका चलना फिरना देखो, उसका उठना बैठना देखो। इतनी लंबी जिंदगी गुजारता है, 7 साल, 7 साल का पल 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 की उसकी गिजा देखो आप, कितनी ताकत है अल्लाह को। अल्लाह अकबर, सुबहान अल्लाह। ये जो अल्लाह रब्बुल आलमीन अल अजीज हैं, अल्लाह सुबहान व तआला इंसान को इतनी कुव्वत देते हैं कि वो शादी करता है, एक बीवी को संभालता है, बीवी के 50 मसाइल उसकी ताकत, अल्लाह एक औरत को ताकत देता है, औलाद से नवाजते हैं, उनके अखराजात सब फराहम करते हैं रब्बुल आलमीन। कौन दे रही है ताकत बताइए आप? करोड़ों घर हैं दुनिया के अंदर, करोड़ों की तादाद में बाप हैं, करोड़ों की तादाद में माएं हैं, सब अपने घर चला रहे हैं, अपने बच्चों को पाल रहे हैं, किसने ताकत दी है? अल्लाह अकबर। ये अल्लाह रब्बुल आलमीन की इज्जत अल कुदरा है। इस इंसान को, जो जानवर को, किसी को भी जो ताकत मिली है, फी नफसी ही नहीं। क्या आप बताइए कि जिस पल हम लोग यहां पर बैठे हैं, 1 मिनट के बाद कौन जिंदा रहेंगे हमें से किसी को बताएं? इससे अंदाजा लगाइए कि हमारी अपनी जाती कुव्वत कहां है, बताइए क्या है हमारी ताकत, क्या है हमारी कुदरत, किसको, किसी के बारे में नहीं मालूम। अल्लाह सुबहान व तआला की जो इज्जतुल कुदरा है, एक है इज्जतुल इम्तिना। इज्जतुल इम्तिना का मतलब यह है कि अल्लाह सुबहान व तआला की नजर सब पर है, कौन कौन है सब अल्लाह सुबहान व तआला के इल्म में है, लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन का कोई इहाता नहीं कर सकता कि भाई अल्लाह की जात है कहां। हमको बताया गया अल्लाह रब्बुल आलमीन अर्श पर मुस्तवी है, बस हमको खबर मिली है किताब और सुन्नत से, हमारा उस पर ईमान है, लेकिन क्या वहां तक कोई पहुंच सकता है? किसी ने अर्श को देखा है किसी में कुव्वत इंसान में? अल्लाह सुबहान व तआला के अर्श को जो थामे हुए फरिश्ते हैं, अल्लाह का अपना एक निज़ाम है, अल्लाह सुबहान व तआला का एक नज्म है, अल्लाह रब्बुल आलमीन हर चीज से बेनियाज है, लेकिन अल्लाह सुबहान व तआला के अर्श को क्या इंसान कोई पहुंच सकता है, देख सकता है, उसका इहाता कर सकता है इतनी बड़ी मखलूक को? अल्लाह रब्बुल आलमीन खालिक है, अल्लाह सुबहान व तआला कोई पहुंच सकता है? अल्लाह अकबर कबीरा। इज्जतुल इम्तिना, आप देखो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फिरौन की हैसियत बताया, फिरौन की हुकूमत कितनी थी, बस मिस्र पर। मिस्र बोलते ना, वो एक कुएं का जो मेंढक बोलते हैं ना, ये एक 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 मजाहिया बात नहीं, मैं शरीयत की गुफ्तगू कर रहा हूं, मैं अल्लाह का दीन समझा रहा हूं ना, मैं पूरी संजीदगी से बता रहा हूं मैं आपको। एक कुएं का जो मेंढक होता है ना, बिल्कुल फिरौन की सोच हुई सी। फिरौन जिस दौर में था, शायद उसने पूरी दुनिया का नक्शा नहीं देख सकता था, शायद वो आसान नहीं था उसके लिए। आज हम पूरी दुनिया का नक्शा देख रहे हैं तो मिस्र उसमें एक छोटा सा टुकड़ा है, और आज का जो ज्योग्राफी एतबार से मिस्र, पता नहीं उसकी कितनी हुकूमत रही उसकी। या कौम अलैस ली मुल्क मिस्र वहाज़िहि अलअनहार तजरी मिन तहती अफला तुबसिरून, अपनी कौम के लोगों से कहते वनादा फिरौन फी कौमी, फिरौन ने अपनी कौम के लोगों से कहा अलैस ली मुल्क, अलैस ली मुल्क मिस्र, क्या मिस्र मेरा मुल्क नहीं है, क्या ये नहरें, ये बागात, ये वगैरह वगैरह जो भी है, ये कहकर के बेवकूफ़ बनाया उसने अपनी कौम को। मिस्र कितना बड़ा है? कहने का मकसूद ये है कि फिरौन को इतना नशा था, उसने अपने वजीर से कहा, जैसे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह गाफिर में कहा, सूरह मोमिन में, वकाल फिरौन या हामान इब्न ली सरहन लअल्ली अबलुगु अलअसबाब अस्बाब अस्समावात फअत्तलिअ इला इलाही मूसा व इन्नी लअज़ुन्नुहु काज़िबा कज़ालिका ज़ुग्गिर ली फिरौन सुउ अमलिही وصد عن السبيل وما كيد فرعون الا في تباب। अल्लाह सुबहानहू व तआला ने फरमाया कि फिरौन ने अपने वजीर हामान से कहा कि मेरे लिए एक बड़ी इमारत बनाओ, एक कुतुब मीनार की तरह या बुर्ज खलीफा की तरह, कहा कि ऐसा कुछ बनाओ मेरे लिए, क्यों? ताकि मैं इस सबब को इख्तियार करके मैं वहां तक पहुंचूं जो मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी ना, अल्लाह के नबी थे, तो आपका अकीदा यही था कि जो है अल्लाह रब्बुल आलमीन अर्श पर मुस्तवी हैं, मूसा अलैहिस्सलाम का यही ना अकीदा था, जो आज आम अहलुस सुन्नत का जो अकीदा है यही तो ना, अंबिया का और सहाबा का अकीदा है अल्लाह ताला अर्श पर मुस्तवी हैं। तो फिरौन को भी मूसा ने यही कहा था अलैहिस्सलाम, तो फिरौन ने कहा कि फअत्तलिअ इला इलाही मूसा, मैं जरा जाके देख के आता हूँ कि भाई है कहाँ मूसा का रब, मुझे तो लगता है कि ये झूठ झूठ बोल रहा है। वह इन अज़ुन्नुहु काज़िबा, मूसा के बारे में अलैहिस्सलाम। अल्लाह ताला ने कहा कि कज़ालिका ज़ुग्गिरा ली फिरौन सुउ अमली वसुद्द अनिस सबील, बस इसी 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 इल्ज़ाम में था वो, इसी नशे में था वो कि मेरे पास क्या है, बहुत कुछ है, और मैं है कहाँ माबूद, मैंने मतलब कोई बड़ी इमारत बना के जरा दिखाओ, मैं चढ़ के देखो है कहाँ, मतलब ये कि कहने का मकसद ये कि कोई है ही नहीं ऐसी चीज़,
और इसी तरह से भटक गया हो, तो अल्लाह ताला तक कोई पहुंच नहीं सकता। अल्लाह ने कहा कि भाई तुम क्या इमारत बनाओगे, कहां तक पहुंचोगे तुम इमारत बना करके? आज के मॉडर्न दौर में इमारत कहां तक पहुंची जरा देखिए आप, हवाई जहाज कहां तक उड़ान होती जरा देख लीजिए आप, कहां है आसमान, रब तक जाने की बात करते हैं। कहा कि इज्जतुल इम्तिना, अल्लाह ताला तक कोई पहुंच नहीं सकता है कि रब को इहाता कोई कर ले, मालूम कोई क्या कृपा है, ये नहीं हो सकता। अल्लाह ताला अजीज है। अल्लाह सुभान व तआला ने सूरह रहमान में कहा या माहशर अल जिन्न वल इंस, आप मुझे बताइए है दुनिया में कोई इतना सुपर पावर जो इतनी बड़ी बात कहे कि पूरे इंसानों से और पूरे जिनों से कहे कि है कोई ऐसा, कोई कह सकता है भाई? क्योंकि वो इंसान है, उसको उसके औकात मालूम है कि चार लोग मुझे वोट नहीं देंगे तो मैं नहीं बैठ सकता हूं कुर्सी पे, वो इतनी बड़ी बात करेगा, इतना बड़ा दावा करेगा वो, समझ रहे हैं आप कि या माशा अल जिन्नी वल इंस, इतना है नशा किसी को है कोई दुनिया में कोई ऐसा? ये रब का कलाम है। अल्लाह ने कहा कि या माशा अल जिन्नी वल इंस इन इस्ततअतुम अन तनफुजु मिन अख्तारिस समावाति वल अर्ध फनफुजु ला तनफुजून। अल्लाहु अकबर। अल्लाह सुभान व तआला ने कहा कि पूरे जिन्नों से पूरे इंसानों से कि तुम्हारी जो हद है उससे तुम आगे नहीं जा सकते, आसमान और जमीन के किनारों से जरा निकल के तो दिखाओ, कितनी बड़ी बात है। अल्लाह अकबर। आज तक किसी ने मेहनत भी नहीं की, कोशिश भी नहीं की, नहीं होने वाली बात है ये। अल्लाह अकबर। ये है इज्जतुल इम्तिना। एक है इज्जतुल गलबा, क्या कहते हैं उसको, यानी अल्लाह सुभान व तआला अपने जात के एतबार से भी सबसे ऊपर है और अल्लाह रब्बुल आलमीन का फरमान, अल्लाह का हुक्म, अल्लाह का कानून, अल्लाह के फैसले, अल्लाह के इरादे से एतबार से अल्लाह ही गालिब है। अल्लाह के फैसले पर किसी का फैसला नहीं, अल्लाह के हुक्म पर किसी का हुक्म नहीं, ये अटल है। ये कितना ही बदमाश, कितना ही मतलब गया गुजरा काफिर क्यों ना हो, उसके दिल में चुभने वाली बात है कि भाई इंसान के औकात है, जो चलेगा वो रब का चलेगा, ऐसा है मामला। अज़्ज़ा के माने गोए के गलबा, कहारा के माने में, जिसे कुरान मजीद में है नहीं, एक भाई ने एक भाई के बारे में कहा, दाऊद अलैहिस्सलाम के बारे में सूरह साद में, इन हाज़ा अखी लहू तिसउन व तिसउन नअजा व लिय नअजतुन वाहिदा फ़क़ाल अकफ़िलनिहा व अज़्ज़नी फ़िल ख़िताब। क्या मतलब, एक कहारा ने गलबा ने, ये एक दो बातें रही हमारे दर से मुतालिक। एक तीसरी बात बतौर फ़ायदा वो ये है कि इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अपनी सही की किताबुल ईमानी व नुजूर, किताबुल ईमान नहीं बल्कि किताबुल ईमानी व नुजूर, यमीन की जमा किताबुल ईमानी व नुजूर, उसका जो बारहवा बाब है, इमाम बुखारी ने बाब कायम किया बाबुल हिलफी बिइज्जतिल्लाहि व सिफातिही व कलामी, और उसमें कुछ आपने मुअल्लक रिवायत लाए हैं और कुछ एक हदीस लाए हैं, हदीस अनस, जिसे आपने गुज़श्ता दरस में पढ़ करके सुना दिया अल्हम्दुलिल्लाह। तो इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने अल्लाह सुभान व तआला की सिफत अल इज्जा को साबित की है, सिर्फ सिफत अल इज्जा को नहीं बल्कि कहा बाबू अल हलिफ बि इज्जतिल्लाह व सिफातिही व कलामिही, बिज़ात चूंकि वो लफ्ज मौजूद है नस्सन, तो आपने अल इज्जा का लफ्ज इस्तेमाल किया बाब में जो आसार लेकर के आए। और एक और बाब इमाम बुखारी ने कायम किया किताब तौहीद में, सही बुखारी की सातवां बाब, बाब कौल अल्लाह अज़्ज़ा व जल व हुवल अज़ीज़ुल हकीम, जो सूरह इब्राहिम के बिल्कुल आगाज में है, वहुल अज़ीज़ुल हकीम, और सूरह साफ़ात के बिल्कुल आखिरी से पहली वाली आयत करीमा सुभान रब्बिक रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून, आखिरी के दो आयतें पहले से पहले वाली आयत, और इसी तरह से सूरह मुनाफिकून की आयत का एक हिस्सा वलिल्लाहिल इज़्ज़तु वली रसूली। इस बाब के तहत इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने साबित किया कि अल इज़्ज़ा या अल्लाह रब्बुल आलमीन की सिफत है। दरअसल मकसूद क्या इमाम बुखारी को रहमतुल्लाह, इमाम बुखारी को मकसूद किया है इस सिलसिले में, मैं आपको हाफिज इब्न हजर रहमतुल्लाह का कलाम पढ़ करके सुनाता हूँ। हाफिज इब्न हजर रहमतुल्लाह ने जो सही बुखारी पर शरह लिखा फतहुल बारी, दारू तैबा का जो नुस्खा है वो उसके ऐब भी है अल्हम्दुलिल्लाह, पीडीएफ में भी है वो, तो मैंने स्क्रीनशॉट लिया ताकि मैं आपको पढ़ के सुनाऊँ, किताब लाना आसान नहीं था मेरे लिए। तो जिल्द नंबर 17 जो आखिरी जिल्द है और उसका सफ़ा नंबर है 324, हाफिज इब्न हजर रहमतुल्लाह ने कहा والذي يظهر أن مراد البخاري بالترجمة إثبات العزة لله ردا على من قال إنه إنه العزيز بلا عزة كما قالوا العليم بلا علم। حافظ ابن حجر رحمه الله ने भले ही इमाम बुखारी रहमहुल्लाह की
تائید میں امام بخاری رحمہ اللہ کی نمائندگی میں بالکل صحیح بات آپ نے کہی ہے. صحیح بات اس لیے کہہ رہا ہوں کہ خاص طور پر جو ہے مطلب یعنی صفات کے باب میں کچھ کچھ مقامات پر حافظ رحمہ اللہ سے چوک ہوئی ہے. عف اللہ عن عف اللہ عنا وعن, اتنی عظیم اور جلیل قدر شخصیت ہیں. لیکن اس باب میں جو بات آپ نے لکھی ہے بالکل درست بات. کیا کہا آپ نے کہ امام بخاری رحمہ اللہ کو اس ترجمہ سے مقصود یہ ہے کہ امام بخاری رحمہ اللہ اللہ رب العالمین کے لیے صفت العزہ کو ثابت کر رہے ہیں اور ان لوگوں پر رد کر رہے ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ اللہ, دیکھو بھائی میں نے اس سے پہلے کافی مرتبہ کہا ہے میں نے اس بات کو, ایک شخص ہے اس کا نام اس کے ماں باپ نے جمیل رکھا. کیا نام رکھا؟ جمیل کے معنی نام ہے نا اس کا, لیکن اس نام سے وہ شخص متصف ہونا ضروری ہے؟ اس کے اندر جمال ہونا ضروری ہے؟ نہیں نا. ایک آدمی کا نام اس کے ماں باپ نے غنی رکھ دیا. کیا رکھ دیا؟ غنی کے معنی بے نیاز کے, مالدار کے. تو کیا اس نام کا اس کی زندگی میں مکمل طور پر اس سے وہ متصف ہو ہما وقت یا کچھ وقت ضروری ہے؟ نام ہے اس کا. غیر مسلمین میں کسی نے کسی کا نام راجہ رکھ دیا مثلا, تو کیا واقعتا اس کا اثر پڑے گا اس پر؟ میں نے ایک مثال دی معاشرے میں ہم جس ملک میں رہتے ہیں, سمجھنے کے لیے آسانی ہو. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا معاملہ ایسا ہے کیا کہ اللہ رب العالمین کا نام ہے الکریم لیکن بلا کرم نحسر اللہ السلامہ نعوذ باللہ من ذلک. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا نام ہے یعنی الغنی اور صفت غنا سے اللہ متصف نہیں ہے, اللہ رب العالمین العزیز ہے صفت العزت سے متصف نہیں ہے. ان یہ جو نقطہ نظر جن حضرات کا تھا امام بخاری نے ان پر رد کیا, یہ کہنا مقصود ہے امام حافظ بن حجر کو رحمہ اللہ. لیکن اس پر ایک ہلکی سی تعلیق ہے شیخ عبداللہ الغنیمان کی حافظہ اللہ, میں چاہتا ہوں کہ وہ ضرور آپ سنیں. شیخ عبداللہ الغنیمان حافظہ اللہ ریاض میں رہتے ہیں, معمر عالم دین ہے, لگ بھگ 80 سے کچھ زیادہ عمر ہوگی. انہوں نے حافظ بن حجر رحمہ اللہ کا کلام ہو بہو نقل کیا, کہا قال الحافظ, یہ پہلی جلد ہے اس کا صفحہ نمبر 114, دار العاصمہ کا نسخہ ہے میرے پاس. کہا کہ قال الحافظ والذي يظهر ان مراد البخاري بترجمه اثبات العزه لله رادا على من قال انه عزيز بلا عزه كما قالوا العليم بلا علم. اس بات کو نقل کر کے بڑی بڑی پیاری بات کہی شیخ غنیمان نے حفظہ اللہ. آپ نے کہا قلت لا يقصد اثبات العزه بخصوصها بل مع سائر الصفات كما هو ظاهر. آپ نے کہا کہ حافظ بن حجر رحمہ اللہ کی بات نقل کر کے کہ حافظ کا یہ کہنا کہ امام بخاری رحمہ اللہ کو مقصود یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی صفات العزہ کو ثابت کر رہے ہیں اور ان لوگوں پر رد کر رہے ہیں کہ اللہ رب العالمین العلیم ہے بلا علم, العزیز ہے بلا عزہ, نعوذ باللہ من ذلک, ان پر رد کرنا امام بخاری. تو حافظ بن حجر رحمہ اللہ کی اس بات کو رکھ کر کے بطور تعقیب شیخ غنیمان حافظ اللہ نے کہا کہ اللہ امام بخاری رحمہ اللہ نے اللہ تعالیٰ کی صفت العزہ کو ثابت کرنے کے لیے نہیں بیٹھے. لا یقصد اثبات العزت بخصوصیہ, صرف اللہ رب العالمین کی صفت العزہ کو ثابت نہیں کرنا مقصود امام بخاری کو. صفت العزہ کے ساتھ جو صفت اللہ تعالیٰ کی کتاب و سنت میں ثابت ہے سارے صفات کو تسلیم کروا رہے ہیں امام بخاری, سب کو ثابت کر رہے ہیں. تو حافظ بن حجر رحمہ اللہ نے جہاں یہ کہہ رہے ہیں کہ امام بخاری اللہ تعالیٰ کی صفت العزہ ثابت کر رہے ہیں تو سارے مقامات پر بھی یہی بات کہیے, سارے صفات سے متعلق اسی شفافیت سے گفتگو کیجیے. کہا کہ یہ بھی اللہ کی صفت ہے, یہ بھی اللہ کی صفت ہے, یہ بھی امام بخاری ثابت کرے, یہ بھی امام بخاری ثابت کرے, ہر جگہ بتائیے. لیکن دسیوں جگہ پر آپ نے تاویل کی. تو گویا کہ اس پس منظر میں شیخ غنیمان نے کہا کہ لا یقصد اثبات العزت بخصوصها, محض اللہ کی صفت العزت ثابت کرنا مقصود نہیں ہے. کہا کہ بل مع سائر الصفات كما هو ظاہر. یہ بہت نفیس تعلیق تھی واقعتاً. آج کی نشست کے لیے تین باتیں انشاءاللہ تعالی. آنے والی نشست میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا اس نام کو پڑھنے کے بعد ہماری زندگی میں کیا اثر ہونا چاہیے, تعبد کیسے, بندگی کیسے ہونی چاہیے اللہ کی, اس پر گفتگو ہوگی انشاءاللہ تعالی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہماری اس نشست کو, ہمارے اس درس کو, اللہ تعالیٰ ہمارے اساتذہ, ہمارے والدین, ہمارے کل معاونین, ہمارے مشاہدین, خصوصاً ہمارے عزیز اہلیہ کے لیے, ہمارے فرزندان کے لیے, ہم سب کے لیے اللہ تعالیٰ ہمارے لیے ذخیرہ آخرت کرے. اللہ تعالیٰ ہمارے حسنات میں شمار فرمائے. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک.